Hey guys and welcome back to my channel Kashish Singh Vlog। तो जैसे कि आपने टाइटल से हमने देख ही लिया होगा तो आपको पता चल गया होगा कि हम कहाँ जा रहे हैं। ठीक है, तो आपको पता ही चल गया होगा। सो जैसे कि अभी आपको मेरी शक्ल जो है बिल्कुल लग रही है कि मैं सो के उठी हूँ, तो मैं सो के ही उठी हूँ। ठीक है, मतलब सो के उठ के मैं नहा चुकी रेडी हो गई हूँ, क्योंकि अभी बज रहे हैं 4:10 4:10 बज रहे हैं सुबह के। एंड हम लोग जा रहे हैं शताब्दी एक्सप्रेस से। आप लोग को पता चल ही गया है, शताब्दी एक्सप्रेस से हम लोग जा रहे हैं। तो उसकी जो टाइमिंग है वो है 6 बजे की। तो हमको जल्दी उठना था, तो मैं 30:50 पे उठी थी, 3:50 पे उठी थी सुबह। एंड फिर वही नहाया, फिर उसके बाद मैंने थोड़ा तैयार हुई। ठीक है, एंड अभी बाल भी धोए थे और अपने जो ड्रेस है मैंने वो पहन ली है। तो मैं अभी आपको बाहर का मौसम दिखाती हूँ कि अभी 4:10 पे यानी कि 4:10 पे कितना बाहर का मौसम हो रहा है। ठीक है, सुबह भी नहीं हुई है। ठीक है, तो देखो टाइम, अभी देखो बिल्कुल लग रहा है कि रात ही हो रही है। ये देख सकते हो, लग रहा है रात। सो गाइज, इस वीडियो में मैं आज आपको पूरा ये जो जर्नी है हमारी शताब्दी एक्सप्रेस की वो पूरी दिखाने वाली हूँ। वहाँ पे कैसी होगी, इंटीरियर कैसा होगा, सब कुछ बताने वाली हूँ। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो अभी मैं घर में हूँ फिलहाल, क्योंकि अभी तो टाइम नहीं हुआ है। तो मैं रेडी हो गई हूँ, बट मम्मी लोग रेडी हो रही है, मेरे भाई भी रेडी हो गए हैं। एंड मुझे भी नींद बहुत आ रही है, बट ठीक है, पहले मैं अपने बाल सुलझाऊंगी बिकॉज अभी गीले हैं। एंड फिर मिलते हैं। सो गाइस, ये देखो तैयार हो गया, कितना क्यूट लग रहा है। एंड ये है इसका आज का आउटफिट। मैं आपको अपना बाद में दिखाऊंगी। और अभी ये पानी पी रहा है एंड इसको बहुत ज़्यादा नींद आ रही है ना। चलो कोई बात नहीं, अभी थोड़ी देर बाद टाइम हो जाएगा, फिर हम ट्रेन में जाएंगे। ओके। सो गाइज, अभी हम घर से बाहर निकल आए थे एंड धीरे धीरे देख सकते हो कि ना रोशनी सी छा गई है, क्योंकि गर्मियों के टाइम पे जो सर्दी कह रही हूँ, जो सुबह होती है ना वो जल्दी हो जाती है। ठीक है, 5 बज रहे थे। एंड ये देखो मैं सबकी शक्ल दिखा रही हूँ कार में कैसे। तो मैं ना आगे सीट पर बैठ गई थी ताकि जो व्यू है ना वो ज़्यादा अच्छा आए। एंड ये मेरा फेवरेट सा पर्स मेरे साथ। और देख सकते हो गाने बज रहे थे। बाद में मैंने गाने हटा दिए, वरना मेरे को कॉपीराइट क्लेम लग जाता, तो मेरा तो हो जाना था, मेरा यूट्यूब चैनल ही बंद हो जाता इसीलिए। तो अभी आप ये रास्ता का आनंद लीजिए। तो पीछे से मैं कोई बिना कॉपीराइट का गाना लगा दूंगी जिसमें मुझे कॉपीराइट ना लगे। लेकिन इस वीडियो को जल्दी से लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करो जल्दी से, और इस प्यारे से रास्ते का आनंद लीजिए। किट्टू कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा। तुम्हें? बहुत अच्छा। हो जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 4 पर खड़ी है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 1, 2, 3, 6, 7 भागलपुर आनंद विहार। सो गाइज, हम लोग पहुंच गए हैं एंड देखो हमारी ट्रेन भी आ गई है। एंड ये बहुत
ट्रेन के अंदर गए एंड ये है पूरा इंटीरियर, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा था एंड एसी चल रहा था। बट एक बात इसकी बहुत बुरी थी कि ये बहुत लेट आई। इसका लेग रूम भी अच्छा था एंड चार्जिंग सॉकेट्स भी अवेलेबल थी, ऊपर लाइटिंग भी थी एंड मम्मी देखो कितनी खुश है, रुद्राक्ष कितना खुश है, हाई कर रहा है एंड बहुत ही ज़्यादा अच्छा था इसका। सो देख सकते हो यहाँ पर यो मैंने पूरा आपको बाहर से दिखा दिया एंड यहाँ पर ये देखो लेग रूम था, ऊपर से यहाँ पे बॉटल का भी दिया हुआ था, लाइट्स भी थी, तो बहुत अच्छा था ओवरऑल। नमस्कार, 1203 कानपुर नई दिल्ली शताब्दी एक्सप्रेस से भारतीय रेल आपका हार्दिक स्वागत करती है। कानपुर से नई दिल्ली तक की कुल 437 किलोमीटर की यात्रा में लगभग 5 घंटे इटावा, अलीगढ़ तथा गाजियाबाद रुकेगी। धन्यवाद। इंडियन रेलवेज warmly welcomes you on board 12033 Kanpur New Delhi Shatabdi Express. The total journey of तो गाइस सबसे पहले हमको एक न्यूज़पेपर मिला, आप इंग्लिश और हिंदी में से चूज़ कर सकते हो। देन थोड़ी देर बाद हमारे पास वाटर बॉटल सबको मिली, सब लोगों को एक एक वाटर बॉटल मिली एंड मेरे भाई को भी, मम्मी को भी, जिसकी रिजर्व सीट थी उस सबको वाटर बॉटल और ग्लासेस। सो गाइस मैं अभी हूँ बाथरूम में एंड इतनी तेज ट्रेन चल रही है कि आपको मेरी आवाज़ नहीं आ रही होगी। एंड जो बाथरूम है ना उसकी मतलब मुझे ठीक ठाक लगा, बट थोड़ी सी गंदगी है यहाँ पर। तो गाइस थोड़ी देर बाद हमको मिला था चाय, ठीक है, चाय थी, उसका सारा मटेरियल था, बिस्किट्स था, कुछ ऐसा, और ये मैंने बना ली थी। 2 बिस्किट्स था एंड चाय का पूरा सामान था, जो कि टेस्ट में अच्छी थी, मतलब पहली बार मुझे किसी रेलवे की चाय इतनी अच्छी लगी। ओके, सो मेरा भाई भी बना रहा था एंड वाज ओके। तो मैंने अपने बिस्किट्स खोल लिए थे बिकॉज उसमें 2 ही थे एंड मुझे भूख लगी थी, इसलिए मैंने अपने बिस्किट्स का पैकेट जो मैं लेके आई थी घर से वो मैंने खोल लिया था एंड वो बहुत अच्छा लग रहा। सो गाइस थोड़ी देर बाद हमारा ब्रेकफास्ट आ गया था, जिसमें था, सबको मिल गया था, जिसमें था ब्रेड था, कटलेट था, बटर था, सॉस था, स्पून थी, हैंड सैनिटाइज़र था एंड मैंने इसे ओपन करके बना लिया था। और बॉइल्ड वेजिटेबल्स भी थे। कटलेट वॉज वेरी टेस्टी बट नमक कम था एंड फ्रूटी भी थी एंड बहुत अच्छा था। देखो कितना बेकार सा मैंने बनाया बट ओवरऑल। तो गाइस हम लोग दिल्ली पहुंच गए थे एंड उसके 4 घंटे के बाद हम लोग दिल्ली पहुंचे थे एंड ये देखो मैं आपको पूरा दिखा रही हूँ। अगली वीडियो देखिएगा, कंटिन्यू इन पार्ट 2। बाय।